अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और आपके जानवर भी ठीक होंगे। आज मैं आपको एक बेहतरीन और कीमती मालूमात आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। जितने भी जानवर पाल हजरात हैं या भानु वाले हैं जिन्होंने बकरियाँ वगैरह या गाय वगैरह पाल रखी हैं, तो वो इस वीडियो को गौर से देखें। ये है थर्मामीटर। ये इसको बटन को प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। आज मैं आपको जानवरों के नॉर्मल टेम्परेचर जो होते हैं उनके बारे में बताऊंगा कि बकरी का कितना टेम्परेचर होता है, गाय का कितना, भैंस का या अपना ऊँट हो गया, कैमल वगैरह जितने भी हैं, डॉग हो गया, तो इसके मैं आपको नॉर्मल टेम्परेचर बताऊंगा। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक देखें और इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। Enchanté.